यूपी के फिरोजाबाद जिले में बुधवार देर रात आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे पर एक डबल डेकर प्राइवेट बस ने खड़े ट्रक को पीछे से टक्कर मार दी। इस घटना में जहां अब तक 13 लोगों की मौत हो चुकी है, वहीं 18 लोग घायल हैं। यूपी में बुधवार रात एक भीषण सड़क हादसे में जहां 13 लोगों की मौत हो गई, वहीं 18 लोग घायल हो गए। घटना फिरोजाबाद जिले की है, जहां देर रात करीब 10 बजे आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे पर एक डबल डेकर प्राइवेट बस ने खड़े ट्रक को पीछे से टक्कर मार दी। ये 71 किलोमीटर माइलस्टोन है, आगरा से लखनऊ एक्सप्रेसवे पड़ता है। करीब 10 बजे की ये घटना है। इसमें एक ट्राला है जो रोड पे संभवतः शायद पंचर हो गया था ट्राला, और बस वाला उसको देख नहीं पाया और उसने ड्राइवर की साइड से वो बस जा करके उस पूरे ट्राला के अंदर घुस गई। टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि बस और ट्रक का काफी हिस्सा बुरी तरह से टूट गया। बाद में बस को क्रेन के जरिए ट्रक से अलग किया गया। इस घटना में जहां अब तक 13 लोगों की मौत हो चुकी है, वहीं 18 लोग घायल हैं। हादसे में घायल हुए सभी लोगों को सैफई मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उनका इलाज चल रहा है। बस दिल्ली से बिहार के मोतिहारी जा रही थी। बस में करीब 40 से 45 यात्री सवार थे। फिलहाल अब तक इस घटना के सही कारणों का पता नहीं चला है। ब्यूरो रिपोर्ट, गो न्यूज।